सो हेलो एवरीवन, कैसे मेरे लोग मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो गाइस अभी देख सकते हैं हम लोग का सेटअप जो रेडी हो चुका है। एंड मैं संजीत भाई का ब्लॉग बना रहा हूँ क्योंकि अभी वो कुछ काम कर रहे हैं। तो चलिए आप लोगों को दिखाता हूँ यहाँ का सेटअप किस टाइप से। देखिए कुछ इस टाइप से सेटअप है। एंड चलिए वहाँ का सिस्टम दिखाते हैं क्या कुछ है। 6/4 का है सेटअप और 20 kV का जनरेटर है। बाकी ये संदीप भाई हैं। ऊपर सेटअप में लगा है 5 नंबर जायफर है और 2 अर्जुटन का है। और ये हमारे सर हैं जिनका चैनल है। और बाकी 20 kV का जनरेटर है। अभी साउंड चेक होने वाला है, उसको दिखाते हैं। जो सेटअप कुछ इस टाइप से है, देख सकते हैं। वीडियो में बने रहिएगा गाइस, अभी साउंड चेक सुनाते हैं एंड एंजॉय कीजिए आप लोग भी, ठीक है गाइस। अभी जो सिस्टम होने वाला है अपना कुछ इस टाइप से दिख रहा है। सिस्टम बन चुका है, रेडी हो गया। सॉरी गाइस, अभी हम लोग इसको लोड करने टाइम वीडियो नहीं बना सकते क्योंकि उस टाइम थोड़ा बिजी हो गया था। एंड ये मेरा नहीं, ये संदीप भाई का है। तो अभी फ़िलहाल कुछ काम कर रहे हैं तो मैं अभी ब्लॉग शूट कर दे रहा हूँ। तो आज का सेटअप होने वाला है 6/4 का। एंड चलिए आपको आगे का सिस्टम दिखाता हूँ। एंड ये देखिए 20 kV का जनरेटर है और आपको मशीन में मिल जाएगा। और 5 नंबर जायफर है और 2 अर्जुटन है। बाकी चलिए अभी रेडी रहेगा। सिस्टम में अभी कैसा साउंड टेस्टिंग सब सुनाते हैं एंड मचाएंगे मेरी जान लोग। तो ब्लॉग में कंटिन्यू बने रहिएगा, ये दिखाते हैं। हाँ खिलाए मेरी जान लोग। देखो अभी टेपिंग का काम चल रहा है। सूरज भाई थोड़ा इधर दिखा दो यार, थोड़ा एक बार दिखा दो ना यार। हाय गाइस बोल दो। गाइस भी देखो, हाय बोलो गाइस। देखो गाइस थोड़ा सा 2 मिनट अभी टेप मार के तुम लोग को टेस्टिंग सुनाता है वेबसाइट वाला। ऑपरेटर हो क्या? सो गाइस देख सकते हैं पूरा सिस्टम पूरा सेटिंग हो चुका है। जो सामान लेने गए थे पेट्रा वगैरह सब इधर आ चुका है। इसको कसेंगे डीजी में, उसके बाद डीजी स्टार्ट होगा, डीजल उजल आएगा। अभी टेप मारना बाकी था तो अभी टेप मार रहा है सूरज भाई। इधर गुलशन GKR भाई, गाना के लिए संपर्क करें। इधर भी दिखाओ यार। अब इधर हमारे ब्लॉगर साहब, इनका भी चैनल है, बायो में लिंक दिया जाएगा, सब्सक्राइब कर देना भाई। उधर दिखाओ डीजी, उधर डीजी वगैरह देखो। और सूरज काफ़ी चेहरे पे मुस्कुराहट, बहुत एक्साइटमेंट। पहली बार बोल रहा है कि आज ड्राइव ब्रेक में चलाऊंगा। उसका खुशी उसके चेहरे पे झलक रहा है। जो कि आपको साउंड टेस्ट में पता चल ही जाएगा। पता ही चला जाएगा। अभी रिएक्शन दिखाएंगे गाइस सबका। उधर देखिए बैठे हुए हैं अपना सुशील लोग। तो चलिए दिखाते हैं थोड़ी देर में, बने रहिए। तो फाइनली गाइस डीजी स्टार्ट हो चुका है। अभी मशीन वगैरह चालू कर रहे हैं। तो ब्लॉग में बने रहिए दोस्तों। लैपटॉप वगैरह चालू कर रहा है उधर से। तो मिलिए हमारे, सब रेडी हो चुका है। अभी थोड़ी देर में दिखाते हैं। मिलिए, इतना एक्साइटमेंट सबके चेहरे पर, रिएक्शन देखिए। बाकी सब स्टार्ट वगैरह हो रहा है। Ladies and gentlemen, let me see everybody's hands up in the air.